हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। हमारे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, सर्दियों में सर्दी खांसी तो सबको परेशान करती है, बच्चों से लेकर बड़ों तक। खासकर तब वह ज़्यादा परेशान करती है जब वह बार बार हमको लौट कर आ जाती है। यानी एक बार जुकाम लगने के बाद वह थोड़ा सा ठीक होता था, फिर दोबारा वह आ जाता है और पूरी सर्दी जुकाम या खांसी ठीक होने का नाम नहीं लेती। तो फ्रेंड्स, आज मैं इजी सी एक रेमेडी आपके लिए लाई हूँ। इसको बनाना भी बहुत आसान है, इसको यूज़ करना भी बहुत आसान है। बच्चे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बड़े भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। क्वांटिटी मैं इस वीडियो के एंड में आपको ज़रूर बताऊंगी, बच्चों के लिए अलग और बड़ों के लिए अलग। और साथ ही फ्रेंड्स, ये जो रेमेडी है यह 1 साल से ऊपर के बच्चों के लिए है, और 1 साल से नीचे के बच्चों के लिए आप क्या कर सकते हैं यह भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगी इस वीडियो में। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखेंगे तो आप इस सर्दियों में अपनी सर्दी और खांसी की शिकायत को दूर भगा सकते हैं। आराम से आप इस सर्दी का मज़ा उठा सकते हैं, लुत्फ़ उठा सकते हैं। तो आइए चलते हैं, देखते हैं इस रेमेडी को कैसे बनाना है। इसके लिए फ्रेंड्स सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट्स ही मैंने यहाँ पर लिए हैं, ज़्यादा चीज़ों की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके लिए सबसे पहले मैंने एक पैन में फ्रेंड्स ये देसी घी मैं ले रही हूँ। 3 बड़े टेबलस्पून देसी घी यहाँ पे मैंने लिया है। ये घर पे बना हुआ देसी घी है, तो इसकी प्योरिटी का लेकर मुझे तो कोई डाउट नहीं है। आप चाहे तो घर वाला लीजिए या बाज़ार वाला लीजिए, लेकिन आप देसी घी लीजिए, बहुत अच्छा है फ्रेंड्स। इसमें जैसे मैंने आपको बताया कि 1 साल से नीचे बच्चों के लिए मैं आपको बता रही हूँ कि अगर बच्चे को खांसी की शिकायत है तो खासकर ये रेमेडी इतनी इफेक्टिव है कि 1 या 2 बार में ही आप उसको इससे निजात मिल जाएगा। इसके लिए मैंने आप सभी वीडियोज़ में मैं आपको बताती हूँ कि आपको अपने बच्चे के गले पर, चेस्ट पर ये घी की मालिश करनी है। लेकिन फ्रेंड्स, ये एक और पॉइंट है जो मैं आपको वीडियो में करके दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स, ये पॉइंट हमारे गले का होता है। अगर आपके बच्चे को खांसी आ रही है तो आप बस ये कीजिए कि आप हल्के हाथ से या हल्का सा प्रेशर देते हुए अंगूठे की या उंगली की मदद से यहाँ पे बच्चे की मसाज कीजिए। 3 से 4 मिनट तक आप मसाज कीजिए। इसके साथ साथ गले और चेस्ट पे भी कीजिए और देखेंगे आपके बच्चे की खांसी कैसे छूमंतर हो गई है। तो आइए वापस चलते हैं इस वीडियो की तरफ। इसके लिए फ्रेंड्स, एक देसी घी के साथ ये दूसरी अदरक मैंने ली है। इतना बड़ा अदरक का टुकड़ा मैं ले रही हूँ। इसके साथ ही फ्रेंड्स, ये गुड़ की एक छोटी सी डली यहाँ पे मैं ले रही हूँ। मैंने इसको अब इनको पीसना है, मैंने इसलिए ऐसे रखा ताकि आपको क्वांटिटी का पता चल सके। देखिए, अदरक के टुकड़े मैंने पीस कर थोड़े लंबे लंबे काट लिए थे। उसके बाद ये गुड़ को भी मैंने बारीक पीस लिया है। अब बस इसको कुछ मिनट तक आपको गैस पे स्लो फ्लेम पर, यानी लो फ्लेम पर आपको इसको पकाना है। बिल्कुल भी तेज़ आंच आपको नहीं करनी, क्योंकि गुड़ है वह बहुत जल्दी जल जाता है, तो इसलिए इस चीज़ का तो आपको खास ध्यान रखना होगा। तो देखिए, गैस मैंने ऑन कर दी है। अब आप देखिए घी भी इसमें पिघल रहा है और 4 से 5 मिनट में ही ये आपकी रेमेडी बनकर तैयार हो सकती है। आप चाहें तो ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर रख लीजिए। जब भी आपको इस्तेमाल करना हो तो घी को ज़रा सा गर्म कीजिए और इस रेमेडी को आप रीयूज़ कर सकते हैं। पूरी सर्दी के लिए भी आप एक बार में बना के रख सकते हैं, या फिर एक बार के लिए इतनी क्वांटिटी सफिशिएंट रहेगी या फिर मोर देन सफिशिएंट रहेगी, क्योंकि ये रेमेडी बहुत जल्दी वर्क करती है और आपको बहुत जल्दी फ़र्क पड़ने वाला है। ज़्यादा आपको इसका इस्तेमाल करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। देखिए, ये अब ऑलमोस्ट पिघल चुका है। अब इसमें अदरक और गुड़ अच्छे से इनका असर 3 से 4 मिनट में आ जाएगा और हमारी ये होम रेमेडी बनकर तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, अदरक में एंटीबायोटिक गुण होते हैं, जो कि आपको बाज़ार से एंटीबायोटिक जो आप लेते हैं उससे भी ज़्यादा बेहतरीन ये काम करती है। और गुड़ हल्का सा गर्म होता है अपने बाकी गुणों के साथ साथ। तो ये दोनों ही रेमेडी सर्दी में तो खासकर बहुत ही इफ़ेक्टिव है, और खांसी में जैसे मैंने आपको जो पॉइंट बताया उसके साथ आप ये रेमेडी करेंगे तो बच्चों के साथ साथ बड़ों की भी खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। ये देखिए, हमारी रेमेडी बन के तैयार हो गई है। अब मैं एक स्ट्रेनर की मदद से घी को अलग कर रही हूँ। आराम से आप थोड़ा सा गर्म ही इसको कीजिएगा, क्योंकि ठंडा सर्दी का मौसम है। ठंडा होने के बाद घी को अलग करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, और दोबारा अगर आप इसको गर्म करेंगे तो गुड़ ज़्यादा जल जाएगा और आपके लिए इसको लेना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो देखिए, गरम आपको इसको अलग कर लेना है। घी में इस दोनों चीज़ों का असर अच्छी तरह से आ गया है। देखिए, हमारी ये होम रेमेडी बनकर तैयार हो गई है। अब आप ये भी जान लीजिए कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है। जैसे मैंने फ्रेंड्स आपको बताया कि 1 साल से ऊपर के बच्चों के लिए ये है, तो 1 साल के ऊपर के बच्चों को आपको 1/4 टेबलस्पून इस घी का दिन में 2 बार या फिर 3 बार, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है तो 3 बार, थोड़ी सी तकलीफ़ है तो 2 बार उनको कंज्यूम करवाइए। चाहे तो आप वैसे अगर बच्चे ले लें तो वैसे करवा दीजिए, अगर बच्चा नहीं ले रहा है तो रोटी के ऊपर लगा के उसको दे दीजिए, सब्ज़ी में थोड़ा सा डाल के मिक्स करके दे दीजिए। और बड़ों के लिए ये
जो है इसका हाफ टेबल स्पून इस घी का आपको दिन में 3 बार या 4 बार आपको लेना है, जैसे भी आपकी खांसी की या ज़ुकाम की कंडीशन है उस हिसाब से। फ्रेंड्स ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, आप एक बार ट्राई तो कीजिए और आप भी हमेशा आपको अपने पास बनाकर ज़रूर रखेंगे। ये इतनी इफ़ेक्टिव है जैसे मैंने आपको बताया, क्योंकि अदरक है वह अपने आप में एक बहुत अच्छा एंटीबायोटिक है, साथ ही जो घी है वह हमारे किसी भी शरीर के बॉडी ऑर्गन को तंदुरुस्त रखने के लिए आयुर्वेद के हिसाब से तो बहुत अच्छा माना जाता है। और आप अगर इसका इस्तेमाल करेंगे तो आप भी मेरी इस बात को ज़रूर मानेंगे। तो इस रेमेडी को आप बना के रखिए। अगर आप इस बारे में कुछ पूछना चाहते हैं वह भी आप मुझे पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ फ्रेंड्स इसको लाइक करें, इसको शेयर करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। धन्यवाद।